1988 में एक प्लेन उड़ान भर रहा था। कुछ ही देर बाद प्लेन की छत टूट जाती है। एयर प्रेशर की वजह से गेट के पास खड़ी एयर होस्टेस भी नीचे गिर जाती है। ये सब देखकर अंदर के लोग काफी डर जाते हैं। वो तो अच्छा हुआ कि उस टाइम सभी ने सीट बेल्ट बांध रखा था, नहीं तो बाकी के लोग भी प्लेन से नीचे गिर जाते। प्लेन का बैलेंस बिगड़ चुका था और प्लेन तेजी से नीचे की ओर बढ़ रहा था। इसी समय प्लेन के एक इंजन में आग लग जाती है और उसने भी काम करना बंद कर दिया था। अब ऐसी कंडीशन में पायलट के लिए लैंडिंग कराना बहुत मुश्किल था, क्योंकि प्लेन का लैंडिंग गियर भी ठीक से काम नहीं कर रहा था। इतनी मुश्किल होने पर भी पायलट ने लैंडिंग करा लिया और उसमें बैठे यात्रियों की जान बचा लिया। गाइस, ऐसे पायलट के लिए कमेंट, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब सब कर दीजिए।